फ्रेंड, यहाँ का पार्किंग चार्ज है 2 व्हीलर 10 रुपीज़ और 4 व्हीलर का 20 रुपीज़ एंड बस का चार्ज है 40 रुपये। तो आप जब भी यहाँ पे आएँ पार्किंग में गाड़ी खड़ी करें, क्योंकि इससे आपकी गाड़ी की काफ़ी सुरक्षा रहेगी, फिर आप यहाँ पे अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। चलिए आगे चलते हैं। यह पार्किंग का एरिया है जहाँ पे आप अपनी गाड़ी खड़ी कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा व्यवस्था है यहाँ पे। यहाँ पे 20 रुपये की एक फ़ोटो खींची जाती है, जो आपको 15 मिनट के अंदर आपको दे देंगे। काफ़ी इधर देखिए, काफ़ी अच्छे नज़ारे आपको देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे बच्चे काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं और इनके लिए काफ़ी अच्छी जगह है विंडम फॉल। अभी हम लोग आगे की तरफ चल रहे हैं और ये 100 मीटर की दूरी पे है। आपको इधर पार्क वाला एरिया है और इसके ठीक नीचे विंडम फॉल। यहाँ पे बैठने के लिए कुर्सी लगी हुई है, जो हमारे सांसद माननीय अनुप्रिया पटेल जी द्वारा लगाया गया है। छोटे छोटे दुकान लगे हुए हैं। बरसात का मौसम है तो भुट्टे यहाँ पे मिल रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे सैलानी लोग। तो अब हम लोग फाइनली उस जगह पे आ गए हैं जहाँ पे वाटरफॉल होता है विंडम फॉल का। यहाँ पे आपको 2 रास्ते मिलेंगे। एक रास्ता पत्थर का बना हुआ है और एक रास्ता सीढ़ियों से बना हुआ है, जो अभी हाल में ही निर्मित हुआ। है तो हम लोग चलते हैं सीढ़ियों के रास्ते से। सीढ़ी काफ़ी ऊंची और खड़ी है तो आप धीरे धीरे जाएं। दोस्तों, अब हम लोग विंडम फॉल के ऊपर सीढ़ी पे खड़े हैं और यहाँ से आप देखिए यहाँ के नज़ारे, काफ़ी खूबसूरत नज़ारे देखने को मिल रहे हैं आपको। इधर देखिए,
वीडियो में आप जगह जो देख रहे हैं यह एक प्रतिबंधित एरिया है, डेंजर जोन है, जहाँ पे जाना मना है। विंडम फॉल में यह सीढ़ी के लेफ़्ट साइड है और आप इस जगह पे कदापि न जाएं, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी मौतें हो चुकी हैं और यह एक कुंड है जो काफ़ी गहरा है और इसकी गहराई का कोई अंदाज़ा अभी तक लगा नहीं पाया है, क्योंकि यहाँ पे जो भी जाते हैं उनकी मौत हो जाती है। तो आप इस जगह पे कभी मत जाएं। फ्रेंड, आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें और लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें अपने दोस्तों में कि वो लोग भी ये जान सके इस फॉल के बारे में। आप लोग को यहाँ पे काफ़ी सुकून और काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।